आजिर प्लांट मोग्रा जस्मिन बा मल्ली प्लांट यह एक लटा जातीय गछ परमानेंट प्लांट आउ बास्नायुक्त फ्लावरिंग प्लांट। यह एमती एक प्लांट वर्षा दिन में वर्षा पानी पड़े बहुत सारा ग्रोथ आसी था आ बहुत भल बढ़ी था। फूल कढ़े प्लांट टी भरी जाए आउ कढ़ झड़ी न थाए। आपण प्लांट यदि ग्रोथ आसु न था फूल कढ़ आसु न था यही समस्यार समाधान आज वीडियो रे वर्षा दिन कौन खत देवा केते समय खरार देवा और रोग पोकरू मुक्ति करने कौन मेडिसिन स्प्रे करवा मुझे विषय आज वीडियोटी आपण मान सारे शेयर करी। आशा करुच्ची वीडियोटी स्किप न करी फास्ट रु लास्ट पर्यंत देखिए आउ जानीपारे कौन कौन केयर नहीं मोर एत सुंदर ग्रोथ होते सारा फूल फुटी। आशा करुच्ची वीडियोटी भल लगे जदि भल लगे प्लीज गोटे लाइक करदे आ स्नेह हुआ कमेंट देवा जमा भी भूलिए। जदि नुआ देखुता सब्सक्राइब टे करी ऑल बेल आइकन उपर प्रेस करदे जहाँद्वारा कि मो नुआ नुआ वीडियोर नोटिफिकेशन आपण मान पाखरे सर्वप्रथम पहुँचब। चलतु आ डेरी नक वीडियोटी स्टार्ट करवा। नमस्कार जय जगन्नाथ ममता गार्डन आउ एक नूतन वीडियो को आपण मानकु बहुत बहुत स्वागत। मल्ली प्लांट एक परमानेंट प्लांट फेब्रुआरी आरंभ करी अक्टोबर पर्यंत बहुत सारा फूल फुटी थाए आउ सुंदर सुंदर बगीचा को बास्ना रे भरी दे थाए। नवंबर डिसेम्बर रे शीत पड़िले गछटी डरमांची की चली जाए था। पुणी मार्च मास आसिले पुणी आम गछर केयर नहीं गले बहुत सारा फूल फुटी थाए। आपण गछरे जदि एमिति फूल आसु न थाए न्यू ग्रोथ आसु न थाए ताहले कौन करवा चलंतु देखिबा। न्यू ग्रोथ आसिया पई प्लांट को एमिति काटी दियंतु एई जगार पुणी न्यू ग्रोथ आसीबो। आउ मु तो पूर्वर काटी देथिले देखंतु काटी साला बरी फोपाडंतु नहीं एई कटिंग्स गुड़ाक लगे दियंतु। बहुत वर्षा होउची कटिंग लाग जिवो हमर फेब्रुआरी मास को पुणी प्लांट रेडी हे जिवो। यही कटिंग करा जाइथिबा स्थान रे जेहेतु हमर वर्षा चली फंगस बहुत अटैक करिवो फंजीसाइड पाउडर आमे लगे देबा। कटिंग स्थान रे एमती फंजीसाइड लगे दियंतु आ फंगस अटैक करिवो नाही। मोगा प्लांट को दिन सारा खरा पड़ुवा जगार रखंतु वर्षा पानी जमीवा को दियंतु नहीं। ड्रेनेज होल ठीक करंतु माटी अधिक सुखिया को दियंतु नहीं। प्लांट टी भल बढ़िबो आ सुंदर सुंदर फूल फुटिबो। फंगस रु रक्षा करिया पई हम नीम ऑयल 2 ml 1 लीटर पानी रे पके गछरे स्प्रे करंतु। तापरे हमें गछरे कौन खत देवा मुझे विषय आपण मान सारे शेयर करी। गछर खत देवा पूर्व माटी टिके सुखिला रखंतु तापरे अना बना घास पत्र जहाँ थी बाहर कर दियंतु। मौला फूल जहाँ भी पड़ी थी सबू गछ मूलू बाहर कर दियंतु। देखंतु एमती एमती माटी टिके खुसई दियंतु। माटी खुसई सारला परे माटी गुड़िक गछ मूल को दे दियंतु। तापरे खत पाई आमे कौन देवा चलतु देखिया। एटा देखंतु हमर लिंबो पीड़िया आमे दबा आपणकर पट साइज अनुसार आपण दियंतु। लिंबो पीड़िया दबा आमे 1 चामच। एप्सम सल्ट दबा आमे 1 चामच। वेस्ट चाहपत्ती दबा आमे 1 मुठी। आपण पाखरे जदि वेस्ट चाहपत्ती न थाए आपण फ्रेश चाहपत्ती भी दे पारे। देखंतु एटा लिंब पीड़िया गछ मूल कौन सी फंगस अटैक करने को देव ना। एटा हला हमर मैग्नेशियम सल्फेट। एथिर मैग्नेशियम सल्फर मात्रा अधिक अच्छी। एथिरे पोषक तत्व भी बहुत सारा अच्छी। तापर एटा हला हमर यूज वाला चाहपत्ती। चाहपत्ती हमर नाइट्रोजन परिमाण बहुत सारा अच्छी गछ को ग्रोथ बढ़ाइबार साहाय्य करिवो। आमे एक सबू मिक्स कर देबा। तापर देखंतु गछ मूल कड़ कड़ दे देबे। आपणकर पट साइज यदि बड़ थाए आपण अधिक परिमाण नहीं पारिबे। मोर जेहेतु छोट पट मु 1 चामच लेखा नैची आपण अधिक परिमाण भी नहीं पारिबे। तापर गछ मूल रे माटी उड़ाई दियंतु। यही चाहपत्ती आमर नाइट्रोजन परिमाण अधिक अच्छी माटी रे पीएच लेवल बढ़ेब बहुत सारा प्लांट ग्रोथ आसब
आपण तापरे भल भाव पानी दे दिंतु। जदि आपणकर गछर माटी ओदा थाए से दिन पानी मोटे भी देबे नहीं। आशा करुच्ची आजिकार भिडियोटी भल लगी जदि भल लगी था प्लीज गोटे लाइक करदे, सांग मान सागर शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करने को जम्मा भी भूलें। रही नमस्कार, जय जगन्नाथ।